किसी के दिल में क्या छुपा है बस खुदा ही जानता है। दिल अगर बेनकाब होते तो सोचो कितने फसाद होते। थी खामोशी फितरत हमारी जो चंद बरस भी निभ गई। अगर हमारे मुंह में जवाब होते तो सोचो कितने फसाद होते। उनकी नजरें न जान पाई अच्छाइयां हमारी मोहसिन। हम जो सच में खराब होते तो सोचो